हम बनाने जा रहे हैं भेलपुरी। थोड़ा थोड़ा मुरमुरे को भून रहे हैं जिससे कि वो क्रिस्पी बने। और यहाँ हमने छोटे बारीक बारीक आलू काट के रखे हैं, इसको हम थोड़ा थोड़ा फ्राई करेंगे। कढ़ाई में तेल गरम कर लीजिए। तो ये आलू मैंने थोड़े फ्राई कर लिए हैं। हरी मिर्च काट ली, प्याज कट गई, यहाँ पर टमाटर, धनिया, नींबू रख लीजिए। चटनी पहले बनाई हुई है और ये है सॉल्ट। इसमें भेलपुरी में मैंने डाला है थोड़ा सा नमकीन, जो सबके घरों में होता ही है। अब हम इन सब चीज़ों को मिक्स कर देते हैं। ये मैंने सब चीज़ें इसमें ऐड कर ली हैं और अब मैं ऐड कर रही हूँ इसमें थोड़ा सा नमक। और नींबू। बस अब इन सब चीज़ों को मिक्स कर लीजिए। और ये यमी भेलपुरी तैयार है।